भारतीय नौसेना का निशान बदल दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नए निशान का अनावरण किया। नए निशान से सेंट जॉर्ज क्रॉस को हटा दिया गया है। अब ऊपर बाईं ओर तिरंगा बना है, बगल में नीले रंग के बैकग्राउंड पर गोल्डन कलर में अशोक चिन्ह बना है। इसके नीचे संस्कृत भाषा में सम नु वरुणम लिखा गया है। भारतीय नौसेना का निशान बदल दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज इंडियन नेवी के नए निशान का अनावरण किया। नए निशान से गुलामी का प्रतीक भी हटा दिया गया है। पहले नेवी के निशान पर लाल क्रॉस बना होता था, जिसे हटा दिया गया है। नौसेना का नया ध्वज औपनिवेशिक अतीत से दूर है और भारतीय मैरीटाइम हेरिटेज से परिपूर्ण है। अभी तक नौसेना का निशान सफ़ेद फ्लैग था, जिस पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाल धारियां बनी थी। इसे क्रॉस ऑफ सेंट जॉर्ज कहते हैं। इसके बीच में अशोक चिन्ह बना था, ऊपर बाईं ओर तिरंगा लगा था। नए निशान से लाल क्रॉस को हटा दिया गया है, ऊपर बाईं ओर तिरंगा बना हुआ है। वहीं बगल में नीले कलर के बैकग्राउंड पर गोल्डन कलर में अशोक चिन्ह बना है, वो असल में छत्रपति शिवाजी महाराज की शाही मुहर है। नए फ्लैग के नीचे संस्कृत भाषा में सम नु वरुणम लिखा है। इसका अर्थ है हमारे लिए वरुण शुभ हो। हमारे देश में वरुण को समुद्र का देवता माना जाता है, इसीलिए नेवी के नए निशान पर यह वाक्य लिखा गया है। आज़ादी के बाद जब बंटवारा हुआ तो नौसेना का भी बंटवारा हुआ। इनके नाम रॉयल इंडियन नेवी और रॉयल पाकिस्तानी नेवी पड़े। 26 जनवरी 1950 को जब भारत गणतंत्र बना तो इसमें से रॉयल शब्द हटा दिया गया और नया नाम इंडियन नेवी यानी भारतीय नौसेना पड़ा। नाम तो बदल गया, लेकिन नौसेना के निशान पर ब्रिटिश काल की झलक बनी रही। नौसेना के झंडों पर जो लाल क्रॉस नजर आता है वो सेंट जॉर्ज क्रॉस है, जो अंग्रेजी झंडे यूनियन जैक का हिस्सा हुआ करता था। ये लाल क्रॉस नौसेना के निशान पर बना रहा और इसके ऊपरी बाईं ओर तिरंगा लगा दिया गया। 2001 में ये झंडा बदला गया और लाल क्रॉस को हटा दिया गया। इसकी जगह नीले रंग में अशोक चिन्ह बनाया गया। हालांकि इसमें शिकायत आ रही थी कि नीला रंग समुद्र और आसमान से मिल जाता है, जिस कारण ये दिखाई नहीं पड़ता। इसके बाद 2004 में फिर बदलाव किया गया और लाल क्रॉस लगाया गया, पर इस बार लाल क्रॉस के बीचों बीच अशोक चिन्ह भी लगाया गया। 2014 में फिर थोड़ा बदलाव किया गया और अशोक चिन्ह के नीचे सत्यमेव जयते भी लिख दिया गया।